नमस्कार दोस्तों। अगर आपको खांसी है, खांसी ड्राई है, सूखा खांसी है और खांसने से आपको लगता है कि कफ निकल अगर जा रहा है तो रिलीफ रहेगा, लेकिन कफ बहुत ज़्यादा खांस रहा है तो थोड़ा सा कफ निकलता है। लेकिन अगर थोड़ा सा निकल जाए तो आपको खांसी में राहत मिल जा रहा है। और कभी कभी खांसते खांसते आपको उल्टी भी हो जा रही है, वोमिट कर दे रहा है, या कंटिन्यू खांसी हो रहा है, कोल्ड से बहुत ज़्यादा बढ़ जा रहा है। उस कंडीशन में आप एंटीम टाट 30 की 4-4 बूंद 3 बार ले सकते हैं। बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको कफ के लिए।